शहर से दूर एक पुरानी हवेली थी जिसे लोग अंतिम सीढ़ी कहते थे। कहा जाता था कि रात के 12 बजे वहां की आखिरी सीढ़ी अपने आप गिनती बदल लेती है। राहुल, जो डर को मजाक समझता था, एक रात सच्चाई जानने वहां पहुंचा। हवेली के अंदर अजीब सी ठंड थी। दीवारों से फुसफुसाहटें आ रही थीं। उसने सीढ़ियां गिननी शुरू की। 1, 2, 3, कुल 10 सीढ़ियां। वह ऊपर पहुंचा। कुछ नहीं हुआ। हंसते हुए वह नीचे उतरने लगा और फिर दोबारा गिनने लगा। 1, 2, 3, इस बार 11। उसका दिल तेज धड़कने लगा। आखिरी सीढ़ी पर खड़े होते ही पीछे से किसी ने उसके कान में कहा, अब तुम भी गिनती का हिस्सा हो। राहुल मुड़ा, लेकिन वहां कोई नहीं था, सिर्फ उसकी ही परछाई जो मुस्कुरा रही थी। अगली सुबह गांव वालों ने हवेली में नई सीढ़ी देखी। अब कुल 12 थी और रात के सन्नाटे में कोई अब भी गिनती दोहराता सुनाई देता है। 1, 2, 3।